ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر آمنت بالله صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما بري الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله صلاه والسلام عليك يا سيدي يا نور الله وعلى اليك واصحابك يا رحمه للعالمين لائق صد عزت و احترام میرے انتہائی محتشم مکرم سامعین کرام اج دی انتہائی خوبصورت پر وقار تقریب آقا دو جہاں حبیب کبریا جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم آپ دا ذکر خیر ذکر معطر منور مقدس سنن سنان واسطے انعقاد پذیر ہے اللہ تبارک و تعالی جملہ میزبانان مکرم دی مسائی جمیلہ اپنی بارگاہ اقدس دے اندر مقبول فرمائے جو عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف فرمانے اللہ تعالیٰ سب دی حاضری مقبول فرمائے جناب برادر محترم فاضل اجل حضرت علامہ مولانا محمود اختر چشتی صاحب مدظ اللہ العالی محترمی و مکرمی جناب ساز الفاظ قاری گل محمد چشتی صاحب مدظ اللہ العالی میرے جملہ میزبانان مکرم جس نے ایک مقصد واسطے خوبصورت اہتمام فرمایا سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام دے ذکر نال اپنے گھر دے ایک کونے نو معطر فرمایا اللہ تبارک و تعالی تمام نیک مقاصد دی تکمیل فرمائے اور میرا پروردگار عالم اس محفل دا صدقہ پوری بستی تے اپنا خصوصی رحم و کرم فرمائے حضرات گرامی قادر آیا مبارکہ تبرکن تلاوت کرن دا شرف حاصل کیتا ہے اللہ تعالی نے امت محمدیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وصحابہ وسلم دا ذکر فرماندے ہیں ارشاد فرمایا کن تم خیر امہ تسی اعلی امت ہو بہترین امت ہو ہر چیز دے اندر اللہ تبارک و تعالی نے فطرت دے کچھ اصول معین فرمائے نے اسی بھی سمجھنے ہیں کہ بہتر انسان کون ہے اور کیڑا انسان ہے کیڑے اعمال اس نو ممتاز کردے نے باقی انساناں تو معاشرے دے دیگر افراد تو تو اس امت نو اگر اللہ تبارک و تعالی نے خیر تے فرمایا تو یقیناً کوئی اس دے اعمال افعال اقوال ایسے ہونے نے کہ جس دے سلے دے اندر رب کائنات نے اتنا بڑا منصب عطا فرمایا کہ کن تم خیر امہ تسی تے اعلیٰ امت ہو بہترین امت ہو جبکہ اگر زمینی حقائق نو دیکھا جائے تو اس دے بالکل متصادم نے حضرات گرامی قدر علماء کرام جان دینے او گرل اگل بارہا ممبر مصطفیٰ تو بیان کیتی جاندی ہے صلی اللہ علیہ وسلم کہ سابقہ امت دے اندر ایک گناہ پایا جاندہ سا وہ دوجہ گناہ نہیں سن کر دے چوری کرن والے جھوٹ نہیں سن بول دے مول تول دے اندر کمی کرن والے کسے دوسرے فسق دے اندر یا گناہ دے اندر مبتلا نہیں سن ہوندے سارے گناہ اس امت تے آ کے رک گئے جمع ہو گئے پر پھر بھی تعارف کراندے میرے مالک نے فرمایا کن تم خیر امہ تسی تے اعلیٰ امت ہو بہترین امت ہو ہن جڑے ساڈے اعمال نے ہر بندہ اپنے گریبان دے اندر جھانک کے ویکھے تو بخوبی جاندا ہے لیکن تعارف کراندے فرمایا تسی اعلیٰ بہترین تو امام نبھانی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماندے نے کہ اس مقام تے پروردگار نے امت محمدیہ دی نسبت اُدے عمل ول نہیں کیتی اپنے محبوب دی ذات ول کیتی ہے سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام دی ذات اقدس ول کیتی ہے کہ تسی بہتر اعلیٰ اس واسطے نہیں آکھے گئے کہ تسی پرہیزگار بڑے ہو متقی بڑے ہو تسا ایک دوجہ دا بڑا خیال رکھتے ہو نہیں بلکہ اس واسطے تھانوں اعلیٰ قرار دیتا گیا کہ میں تھانوں نسبت بڑی اعلیٰ عطا فرما چھوڑی اپنے محبوب کی نسبت عطا فرمائی اور اسے واسطے اگلے الفاظ دا انتخاب میرے مالک کو مولا نے فرمایا
कि तुसी ओ वो कि तअमुरून बिल मारूफ व तनहौना अनिल मुनकर नेकियां दा हुक्म देण वाले तुसा हो क्योंकि मैं थानू अपने नबी दा उम्मती बनाया। सिलसिला नबुव्वत ते खत्म है, उस ते मोहर लग गई, सरकार खातमुन नबीजीन भी ने, खातिमुन नबीजीन भी ने, उस ते मोहर लग गई। हुण नेकी दा हुक्म देण वाले भी तुसी, बुराई तो रोकण वाले भी तुसी, महज इस वास्ते कि मैं थोड़ी निस्बत अपने महबूब नाल कर छोड़ी है। हुण तुसी गौर करो, अंबिया दी जिम्मेदारी, मैं सिर्फ जिम्मेदारी दा लफ्ज इस्तेमाल किया है, जिहड़ी चीज उन्होंने जिम्मा सी कि नेकी दा पैगाम पहुंचाना, बुराई तो रोकना, ये चीज रब्बे कायनात ने जिहड़ी नबियां नूं अता फरमाई सी जिम्मे दे तौर ते, वो चीज रब्बे कायनात ने सिर्फ इस वास्ते सानूं अता फरमा छोड़ी कि असां मुहम्मद अरबी दा कलमा पढ़न वाले। तो सिर्फ निस्बत सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम दी जात नाल यो चीज है जिसने मियार बदल दिते, जिसने साड़ा मकाम बदल दिता, जिसने सब कुछ तब्दील करके रख दिता। अल्लाह तबारक व तआला बरकतां वसतां अता फरमाए। बादो तो कि जरा सुभान अल्लाह इरशाद फरमा दे। रब्बे कायनात ने कलामे अजीज दे अंदर इरशाद फरमाया, कुंतुम खैरा उम्मतिन उखरिजत लिलनास तअमुरून बिल मारूफ व तनहौन अनिल मुनकर। मालिक मौला ने इरशाद फरमाया, थानू आला उम्मत बनाया, बेहतरीन उम्मत बनाया कि तुसा नेकियां दा हुक्म देण वाले, बुराइयां कोलो रोकण वाले। लाजपाल करीम अलैहिस्सलाम दे औला मुआरस पिया करदा वा, साडे आला होण दी वजह साडा अमल नहीं। हर बंदा अपने गरेबान दे अंदर झांक के वेख लवे, खास तौर ते अपने अधाम दे अंदर वेखे। रब्बे कायनात दे बड़े मुकर्रब बंदे गुजरे बनी इसराइल दे अंदर, बड़े मुकर्रबीन गुजरे जनाब आला हजरत खलील नूं मन्नण वाले, हजरत जनाबे आला रूहुल्लाह नु मन्नण वाले, हजरत याकूब और यूसुफ नु मन्नण वाले। लेकिन फिर भी फरमाया, फरमाया तुसा उन्हां तो ज्यादा आला, तुसा उन्हां तो ज्यादा मकाम रखण वाले, इस वास्ते कि थोड़ी निस्बत मैं अपने सोने मुस्तफा नाल फरमा छोड़ी। आका दा कलमा पढ़न वाले, उन्हां दा नां लैण वाले, अपने आप नूं उन्हां दी शरीयत दा मुकल्लफ कहण वाले। लाजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम होए, सिर्फ निस्बत आमना दे लाल दी, जिस निस्बत दा मेरे रब्बे कायनात ने इतना बड़ा सदका ता फरमा छोड़िया। साडे वर्गे जनाबे आला माड़ियां नूं, साडे वर्गे कह गुजरे लोकां नूं, मेरे मालिक ने फरमाया तुसा खैर ते हो, तुसा आला हो, तुसा चंगे हो। लाजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम होए, पहली मिसाल मैं निस्बत दी जदों मेरे पाक खलील जनाबे आला काबतुल्ला शरीफ दियां दीवारां नूं बुलंद पै फरमांदे ने, हजरत इस्माइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम पत्थर पकड़ांदे पए ने, आप कारा पकड़ांदे पए ने, जनाबे खलील काबे दियां दीवारां नूं बुलंद पै फरमांदे ने। मेरे रब्बे कायनात ने मंजर कलामे पाक दे अंदर बयान फरमाया, फरमाया इज यरफउ इब्राहीमुल कवाइद मिनल बैत व इस्माइल, फरमाया जदों इब्राहीम ते माइल काबे दियां दीवारां नूं बुलंद पै फरमांदे सन, फरमाया ओ पत्थर जिहड़े पत्थर ते खड़े हो के रब्बे कायनात दे खलील ने काबे दियां दीवारां नूं बुलंद कीता। मुसलमानो जरा गौर करना, पत्थर जामे दोंदा है, सख्त होंदा है, ओहदे अंदर लचक नहीं आउंदी, उस दे अंदर जनाबे आला कोई चीज थनस नहीं सकदी। लेकिन जदों रब्बे कायनात दे खलील दे पैर पत्थर दे उत्ते आए, मेरे मालिक ने पत्थर नूं मोम बना छोड़िया, ओहदी सिफत मेरे रब्बे कायनात ने बदल छोड़ी। उहना उस पत्थर दे अंदर मेरे पाक इब्राहीम दे पैरां दे निशान आज भी सब तोए पए ने। वो पत्थर जनाबे आला जिन्हों मकामे इब्राहीम कह लिया, जेडे पत्थर ते खड़े हो के मेरे पाक इब्राहीम ने काबे दियां दीवारां नूं बुलंद फरमाया, उस पत्थर बारे मेरे रब्बे कायनात ने कलामे पाक दे अंदर फरमाया, फरमाया वत्तखिज़ू मिन मकामे इब्राहीम मुसल्ला, फरमाया जदों उस पत्थर नूं पाओ, जदों ओहदे कोल खड़े हो, वो फरमाया नमाज पढ़ो, ओदे कोलो नफल पढ़ो। लाजपाल करीम अलैहिस्सलाम दे औलामो अर्ज कीती, मेरे मालिक नमाज तेरे वास्ते, कयाम तेरे वास्ते, सजदा तेरे वास्ते, रुकू तेरे वास्ते, इबादत तेरे वास्ते। फिर उस पत्थर कोलो खड़े हो के असा नमाज क्यों पढ़ीए, फरमाया ओ पत्थर कोई आम पत्थर नहीं है, ओदे कोलो खलो के जनाबे आला नमाज पढ़ोगे, सलाम बाद दे अंदर फेरोगे, मैं मालिक नमाज नु पहलो कबूल फरमा लवांगा।
जरा गौर करना वो खुशबख्त जनाबे आला जड़े हज की सादत हासिल करके बैठे ने जड़े सरकार दा जनाबे आला शहरे मक्का तक के आए ने वो जानते ने जनाबे आला छोटा जिहा गुंबद काबा शरीफ दे नाल जिदे अंदर वो पत्थर पिया रब्बे कायनात ने उस पत्थर की शान बयान फरमाई फरमाया उदे कोलो खड़े हो के नमाज पढ़नी है मेरे मालिक नमाज ते तेरे वास्ते आंदी है सजदे ते तेरे आंदे ने फिर उस पत्थर कोलो खड़े हो के क्यों मेरे सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दा नौकर जरा गौर फरमाना मेरा मालिक मौला पिया फरमांदा है फरमाया सजदा मैनू करना कया किरात रुकू सुजूद मेरे वास्ते करना है लेकिन फरमाया वो पत्थर कोई आम पत्थर नहीं है उस पत्थर ने अपने सीने ते मेरे खलील दे पैर चाए ने फरमाया मैं बड़ी शान ते मकाम उस पत्थर नु अता फरमा छोड़ी लजपाल करीम दे औलाम पत्थर ते रुलदे नजर आंदे ने लेकिन जिस पत्थर ने अपने सीने ते खलील दे पैर चाए लजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम मेरे अल्लाह ने उस पत्थर नु भी अपनी निशानी बना छोड़िया यार पत्थर ते पत्थर ही होंदा है पैर दियां तलियां ते तलियां ही होंदियां ने लेकिन फरमाया जदों तलियां मेरे खलील दियां आवण ते ओ पत्थर ते पैवण फरमाया मैं उस पत्थर नु वी शान वाला बना छोड़िया एक मिसाल मैं अर्ज कीती दूजी मिसाल ते तवज्जो फरमाणा लजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जदों जनाबे आला 7 हिजरी दे अंदर मेरे सरकार उमरा शरीफ दे इरादे जनाब इरादे नाल आप पहुंचे मेरे सरकार काबतुल्ला शरीफ दे तवाफ दा इरादा कीता आका ने आका दे सहाबा नाल भुखे प्यासे जिहड़े अपने पैर जमीन ते पूरी तरह टिका नहीं पै सकदे साडे नाल लड़नगे साडे नाल जंग करनगे अपने पैरों से पूरी तरह खड़े भी नहीं पे हो सकते लजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम अल्लाह दे प्यारे नबी ने जदों अपने सहाबा दे बारे लफ्ज़ सुनया मेरे सरकार कोलो बर्दाश्त ना होया आका ने बर्दाश्त ना फरमाया मेरे यारां दे बारे जुमला इस्तेमाल पे करदे ने हुण जरा गौर करना हज करन वाले जानदे हो जदों तवाफ अमल करदे हो जदों पहला तवाफ करदे हो मेरे आका ने इस मकाम ते फरमाया सी आका ने अपना सीना मुबारक अगे कढ़िया मेरे सरकार ने अपने बाजू पीछे कीते छोटे छोटे कदम लेके मेरे आका आकड़ के जमीन ते चलदे पए ने मेरे सरकार ने अपने यारां नूं फरमाया फरमाया जिवें मैं चलना उवें तुसां चलना है जरा गौर करना मुसलमानों क्या मंजर होना है जिन्हां दे पेट दे अंदर कईआं दिनां तों खाना नहीं गया जिन्हां दे हलक च कईआं दिनां तों पानी नहीं उतरिया इंज टुरदे पए ने जिवें मेरा यार टुरदा पिया आकड़ आकड़ के जमीन ते चलदे पए फरमाया अज इन्हां नूं पता चलना चाहिदा है शेर भुखा होवे तां वी शेर ही हुंदा है मेरे सहाबा दे पेट दे अंदर रोटी ना हुई ते की होया उन्हां दे हलक च कईआं दिनां तों पानी ना उतरिया ते की होया अज इन्हां नूं पता चलना चाहीदा है मुहम्मद दे गुलाम भुखे ते प्यासे वी होण अगर बुखार दी वबा नूं जनाबे आला वबा ने उन्हां दे बदन दे अंदर ज़ोफ भी पैदा कर दित्ता होवे फरमाया इस दे बावजूद मेरे यार दी मेरे जनाबे आला सहाबा दा मकाम मरतबा आला ते आला ही रहना है हुण मैं पूरी तवज्जो चलना ताकि नुक्ता समझ आए लजपाल करीम आकड़ के चलना अल्लाह नूं पसंद नहीं मेरे मालिक ने कलामे पाक दे अंदर फरमाया फरमाया वाला तमशी फिल अर्द मरहल फरमाया जमीन ते आकड़ के न चलया करो तुसा पहाड़ा तो उच्चे नहीं हो सकदे जमीन नूं फाड़न दी ताकत मैं थोनू नहीं दित्ती फरमाया खबरदार कोई आकड़ के न चले लेकिन जिस मकाम ते मेरा सोना आकड़ के चलया जिस मकाम ते रब दे यार ने फरमाया अपने सहाबियां नूं कि तुसा भी आकड़ के चलो मेरे मालिक मौला ने फरमाया फरमाया कयामत तक जिहड़ा मुसलमान इत्थे आएगा इंज टुरेगा जिवें मेरा यार पिया चलदा है इंज टुरेगा जिवें मदीने वाला पिया चलदा है रब्बा तैनू ते आकड़ के चलना पसंद नहीं तू ते कहना है पहाड़ा तो तुसी उच्चे नहीं हो सकदे जमीन नूं तुसां फाड़ नहीं सकदे मेरे मालिक तैनू ते आकड़ के चलना पसंद ही नहीं तेरा यार आकड़ के चलिया है ते तू इसनूं रुक नहीं बना दिता है तू इसनूं दीन दा हिस्सा बना दिता कि कयामत तक मुसलमान तवाफ अमल करनगे ते इंज टुरनगे जिवें मेरा यार टुरिया है मुसलमानों जरा गौर करना एक पासे अल्लाह दा
कानून खड़ा है कि ला तमशी फिल अर्द मरहल, तुझे पास यार दी अदा है। लेकिन मेरे मालिक ने मालिक नू अपने यार दी अदा इतनी पसंद आई है, फरमाया मैनू आकड़ के चलना पसंद नहीं, लेकिन फरमाया ए मकाम कोई आम मकाम नहीं, इत्थे मेरा सोना नबी आकड़ के चलिया, मैनू इदा चलना इतना पसंद आया है। फरमाया हुण मेरे कानून दी गल नहीं रह गई, हुण मेरे यार दी अदा दी गल रह गई है। फरमाया मेरे मदीने वाले दी अदा दी गल है, जिवें मेरा यार टुलिया है, कयामत तक कोई पसंद करे ना करे करना पवेगा, इंज टुरना पवेगा जिवें मेरा यार टुरिया है। मुसलमानों जरा गौर करो, मेरे नबी दे जनाब आला पैर जनाब पत्थर दे उत्ते लग जाण, ओ मकामे इब्राहिम बन जाए, मेरा नबी आकड़ के काबे दा तवाफ चक्करे, ओ दीन दा रुकन बन जाए। ते सोचो मुसलमानो, पता चलिया चीज दी अपनी कोई औकात नहीं होंदी है, सारे मुहम्मद दी निस्बत करिश्मे होंदे ने, ए सारे मेरे सरकार दी निस्बत जनाब आला मेरे आका करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी निस्बत जनाब आला फसाने होंदे ने। शुक्र करो परवरदिगार दा कि साढ़े वर्गे माड़िया नूं मेरे रब्बे कायनात ने ओ सोहणा यार अता फरमाया, जिहदी निस्बत पा के असीं इतने आला हो गए। मेरा मालिक पिया फरमांदा है कुन तुम खैरा उम्मा, फरमाया थानू आला बना दिता। उस्ताद दामन लाहौरी ने फरमाया सी कि नीवियां दा परोणा है साडा नबी, नीवियां दा परोणा है साडा नबी, एक कोठियां ते चढ़े वेखदे रह गए, होती झुकिया हलीमा ने सरकार नूं, होती झुकिया हलीमा ने सरकार नूं, ओ जिदियां रावां पड़े वेखदे रह गए, नीवियां दा परोणा है साडा नबी। हजरत करामी कदर हजरत इंसान की अपने आप में कोई हैसियत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ सरकारे दो आलम अलैहि सलातो सलाम की निस्बत का सदका है। और एक गल जी मैं बार हा बल्कि हर जगह से मैं अर्ज करता हूं कि आला हजरत फाजिल बरेलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह को किसी ने पूछे हुजूर ये सरकार दे दामन ते बिला तमसीलो बिला तशबीह, ये सरकारे दो आलम अलैह सलातो सलाम दे दामन ने अकदस ते कपड़े ते मिट्टी लग जाए तो कह सकने गंदे हो गए ने, पर मैं ना कि काफिर हो जाए। उन्हें अर्ज की किबला कपड़िया ते मिट्टी लगे ते गंदे ही कहते होंगे ने, जे सरकार दे दामन ते मिट्टी लगी हो ते ए भी बोलेंगे, पर मैं शायद मेरे सरकार दी होवे ते गंदी होवे, शायद आका दो जहान दी होवे ते इंदी होवे जिवें तू आना है। उन्हें अर्ज की हुजूर जे फिर सरकार दो आलम अलैहि सलातो सलाम दे दामन अकदस मुअत्तर मुनव्वर मुकद्दस मिट्टी लगी होवे ते मुंह बोलना पवे ते की आखी है, पर मैं जे मेरे सरकार दे दामन अकदस ते मिट्टी लगी होवे ते मुंह बोलना पवे, ए लफ्ज ना बोली जड़ा बोले, बल्कि आखी मिट्टी नु अज होर कोई जगह लभी नहीं, सरकार दे दामन ते पनाह लेके बैठी, क्योंकि हुण गल मिट्टी दी नहीं, हुण गल सरकारे दो आलम अलैहि सलातो वसलाम दे दामन अकदस दी है। इस वास्ते गौर करना, मेरे नबी आकड़ के तवाफ च कीता, फरमाया कयामत तक जेड़ा इत्थे आएगा तवाफ इंजी करेगा जिवें मेरा सोहना नबी पिया फरमांदा है। ओ बेचारे असी असी नवे नवे साल के बुजुर्ग जो जाते हैं तो उन्होंने यार की अदा जनाब पूरी पूरी फॉलो करनी पैंदी है कि कोई ना बाजू पिछे नवी कर सकन ते करने पैंदे ने, सीना नवी कढ़ सकन ते कढ़ना पैंदा है, छोटे छोटे कदम लैके आकड़ के न चल सकन तां वी चलना पैंदा है। और अब सुनिया तैनू ते आकड़ के चलना पसंद ही नहीं, तू ते चंगे भले कड़ीगल जवान नूं फरमांदा है ला तमशि फिल अर्द मरहा, जमीन ते आकड़ के न चलनी, ते इत्थे 80 साल दा बाबा आया ओ वी बेचारा बाजू पिछे कीती फिरदा है, ओ वी सीना अगे कड़ी फिरदा है, वो भी छोटे छोटे कदम लेके आकड़ के चलता पे है। फरमाया उत्थे गल सी मेरी शान दी, इत्थे गल मेरे महबूब दी निस्बत दी।
अदा हो गई है महबूब दी, बस महबूब बिन चल पिया, किसा खत्म, गल खत्म। जेड़ा कयामत आएगा इत्थे इवें तुरेगा जिवें मेरा सोना मदीने वाला कदम रंजा फरमांदा है। वक्त दे दामन दे अंदर बिल्कुल गुंजाइश नहीं। एक रिवायत मैं अर्ज करांगा, बुखारी और मुस्लिम दी मुत्तफक अलैह रिवायत है, और राविया ने सैयदा तय्यबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा, सुभान अल्लाह, मेरे सरकारे दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दी वफादार वफा शिआर ज़ौजा मोहतरमा, ये रिवायत सुनो, इस नाल ही मेरी गुफ्तगू मुकम्मल है। जरा बादो को कि सुभान अल्लाह बोल दो। प्यारे आका करीम अलैहिस्सलाम दे औलाद सैयदा तय्यबा ताहिरा हजरत आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने, फरमाया रात दा वेला मेरे सरकार दो आलम अलैहिस्सलाम सर्दियां दी रात नूं फरमाया मेरे घर दे अंदर जलवा करने, फरमाया नींद पे फरमांदे ने, मेरे घर दे अंदर आराम पे फरमांदे ने, फरमाया लोको सर्दियां भी सख्त, अद्धी रात दा वेला होया मेरी अख खुली, मैं वेख्या सरकार अपनी चटाई ते जलवा कर कोई नहीं। मुसलमानों जरा गौर करना, नरम गद्दे ते नरम बिस्तर ते आराम नहीं फरमांदे होंदे, मेरे आका ते खजूर दे खुशक पत्तियां नाल बणियां चटाइयां ते आराम फरमांदे होंदे मेरे सरकारे दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम। उत्थे जनाबे आला आराम पे करदे, फरमाया आका मौजूद कोई नहीं, मैं इरादा कीता सरकारे दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम नूं लभ के लैके आवां, अपने आका नूं तलाश करा, फरमाया फिक्र मैनूं दामनगीर होई, सरकार किधर जलवा कर रोए। लाजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम आप फरमांदियां ने, फरमाया लोको मैनूं रब्बे कायनात दी इज्जत दी कसम है, मैनूं सोने दा राह पुछण दी किसे कोल लोड़ ना पई, आका दे पसीने दी खुशबू सुंघदी गईयां ते जन्नतुल बकी वल चलदी गईयां। फरमाया इत्थे मैं चलदियां चलदियां जन्नतुल बकी नूं पहुंची। अल्लामा सैयदी रहमतुल्लाह तआला अलैह शरह सही मुस्लिम शरीफ दे अंदर इस हदीस दे ज़ैल दे अंदर फरमांदे ने, फरमाया लोको जरा गौर करो, अद्धी रात दा वेला वे जनाबे आला, अद्धी रात ते मौसम भी सर्दियां दा, फरमाया कौन बंदा जिन्हों पसीना आंदा है, फरमाया कौन बंदा ऐसे आलम दे अंदर जिन्हों पसीना आवे, फरमाया कोई ते कैफियत मेरे सरकार होएगी जिस कैफियत की वजह नाल मेरे सरकार नूं पसीना भी आ गया। आका दा बदन अक्दस ते ना बयाला आप दे खुशबूदार पसीने नाल मुअत्तर हो गया। फरमाया मैं पहुंची गया जन्नतुल बकी दे अंदर। मुसलमानों जरा गौर करना, फरमांदियां ने लोको मैनूं रब्बे कायनात दी इज्जत दी कसम है, मेरे आका ने संग्रेजियां वाली जमीन ते मत्था टिकाया जिथे छोटे छोटे रोड़े ते वड्डे पए ने, आका ने उहनां दे उत्ते अपनी मुबारक पेशानी टिकाई हुई है। लाजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम अखा चो आंसू बहंदे पए ने, जेड़े मेरे सरकार दी दाड़ी मुबारक नूं तर पे करदे ने, आका रोंदे पए ने, लाजपाल करीम दे लब हिलदे पए ने, गोया मेरे सरकार रब्बे कायनात कोलो कोई तलब फरमांदे पए ने। फरमाया मैं अपने सोने दी हालत वेखी, अपने सिर दी ताज दी हालत वेखी, मेरे कोलो बर्दाश्त ना आया, मेरे आका दे बदन ते चादर कोई नहीं है, मेरे सरकार ने खाली कमीज पाई है, रो रो के रब कोलो मंगी जांदे ने। फरमाया मैं हाथ जोड़े अर्ज की, इरफान या रसूल अल्लाह, आका अपना सरे अकदस उठाओ, या रसूल अल्लाह सारा जमाना सो गया, तुसा भी सो जाओ मेरे करीम नबी। फरमाया मेरे सरकार ने जड़ा जुमला बोलिया मैं हैरान हो गई, जरा गौर फरमाना। सरकार फरमांदे ने मन अंते बीबी तू कौन है, ज़ौजाए मुहतरमा वफादार ज़ौजा वफा शियार ज़ौजा, फरमांदे ने कौन है तू बीवी। लाजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे औलाम सैयदा फरमांदियां ने, फरमाया जदों मैं ये जुमला सुनया मैं हैरान हो गई, लाजपाल मैनू नहीं पहचानया, अपनी वफादार ज़ौजा दी आवाज तो भी ना मानूस हो, या रसूल अल्लाह अज कौन प्यारा थानू याद आया, आका मेरी वर्गी वफादार ज़ौजा भी थानू भुल गई। फरमाया आका उस हालत के अंदर मत्था टिकाया, आंसू बहंदे पए ने, दाड़ी तर रोई पई है, लब हिलदे पए ने, अल्लाह कोलो मेरे सरकार कोई तलब फरमांदे पए ने। फरमाया मैं हौसला वधाया, सोचिया चलो मैनू भुल्ले ने यारे गार ते याद होना है, अपना सिद्दीक अकबर ते याद होना है। अर्ज कीती आका मैं आयशा वां सिद्दीक अकबर दी बेटी आ, आका ओ सिद्दीक अकबर जिसने रातां नूं जाग के अपनी जान तली ते रख के थोड़ियां पहरेदारियां कीतियां ने, आका उस सिद्दीक अकबर दी बेटी
दित्तियां। फरमाया मेरे सरकार फरमांदे ने कौन सिद्दीक, केड़े सिद्दीक दी गल आउंदी पई है। फरमाया जदों आका ने जुमले बोले आंसू रुक के सन बह निकले। मैं सरकार कोलो बैठ के रोंदी पई आ, अर्ज कीती आका कौन प्यारे थानू याद आए, जे साडे वर्गे नौकर भी थानू भुल गए। आका साडे वर्गे वफादार चाकर भी थानू भुल गए। आका अज कौन बख्तां वाला याद आंदा पिया है, जिन्हां वास्ते मत्था संग्रेज़ियां ते टिकिया पिया, जिन्हां वास्ते आंसू निकलदे पए, जिन्हां वास्ते लब हिलदे पए, जिन्हां वास्ते रब्बे कायनात कोलो तलब कीता जा रहा है। आका कौन प्यारा थानू याद आंदा पिया। मुसलमानों जरा गौर करना, आप फरमांदियां ने सरकारे दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, आप जनाबे आला हालत दे सजदा दे अंदर, मैं सोचिया चलो मैनू भुल गए, यारे गार नू भुले ने, सरकार नू अपना आप ते याद होना है, आका नू अपनी जात ते याद होनी है। मैं अर्ज की आका ओ सिद्दीक अकबर जड़ा मुहम्मद अरबी दा गुलाम है। सरकार फरमांदे ने मन मुहम्मद, मुहम्मद कौन है? फरमाया कौन मुहम्मद, किस मुहम्मद की गल पई आंदी है? फरमाया लोको मैं ते जनाबे आला जमीन ते खड़ी हुई, इतना उच्चा रोई कि गोया शजर भी मेरे नाल रोए ने, गोया हजर भी मेरे नाल रोए ने, जमीन और आसमान ने मेरा रोना तकिया। फरमाया मैं सरकार को बैठी हाँ रोंदी पई हाँ, आका अज कौन थानू याद आया है, जिस वास्ते अपनी जात नू भी भुल्ले हो। मैं अपनी गल नू मुकम्मल करदा पिया, तवज्जो करना मुसलमान हो। फरमाया मैं सोच चलो कन लावा ते सही, लबां दे नेड़े कन लेके जावा ते सही। फरमाया मैनू भुल के, यारे गार नू भुल के, अपना आप भुल के लब हिलांदे पए ने, कोई ते याद आंदा पिया है, जरा सुना ते सही कौन बख्तां वाला है जिन्हों याद पे करदे ने। फरमाया लोको मैनू रब्बे कायनात दी इज्जत दी कसम है, कन सरकार दे लबां दे नेड़े लेके गई। फरमाया मैनू भुल के, अपना आप भुल के, ते यारे गार नू भुल के फरमांदे ने रब्बे गफिर ले उम्मती, रब्बे गफिर ले उम्मती, मेरे मौला मेरी उम्मत नु बख्श देना। रब्बा उना गुनाहगारा नु बख्श देना, उना सयाकारा नु बख्श देना। फरमाया मैं हाथ उठाए, मैं आख्या ओ कायनात आले ओ, अद्धी रात दे वेले ते थानू अपना आप भी याद नहीं रहंदा, अद्धी रात दे वेले ते मां नु पुत्तर भी याद नहीं रहंदा, अद्धी रात दे वेले ते बाप नु बेटा भी याद नहीं रहंदा। फरमाया तक्को अद्धी रात दे वेले सोना इस सख्त सर्दी दे अंदर रो रो के अल्लाह कोलो थाड़ियां खैरां मंगदा पिया। मेरे सरकार दे औलाद जरा करम ते वेखो मेरे लजपाल दा, रात नू अपना आराम छोड़ के, अपनी जनाबे आला नींद छोड़ के, संग्रेजियां वाली जमीन ते मत्था टिका के, आंसू बहा के, लब हिला के, आका थोड़े मेरे वास्ते अल्लाह कोलो कुछ तलब पे फरमांदे ने। लजपाल करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे नाल करो खुलासा ए कलाम, साथ टुटण ते रिश्ते टुट जावण, साथ टुटण ते जनाबे आला बेटा बेटा न रवे, साथ टुटण ते बेटी बेटी न रवे, जायदाद ते जिमियां भी वंडियां जांदियां ने, लेकिन ऐसा रिश्ता साथ टुटे तां वी रिश्ता कायम ते दायम रहंदा है। उना कबर दियां चार अंधारियां कंधां दे अंदर भी अगर उजाला करन वास्ते आना है, ते आमना दे लाल ने आना है, उत्थे भी मेरे सरकार ने आना है। हजरत बूटा गुजराती ने फरमाया सी जेड़े कहंदे सी मरांगे नाल तेरे, अज उना भी बाजियां हारियां ने, जेड़े तरसदे सन दीद नू दिन राती, हो अज उना भी बारियां मारियां ने, ते जदों बाग विच खिजाने वाल खोले ते पंछी उड़ गए मार उड़ारियां ने, मुहम्मद बूटिया ए जगदा प्यार झूठा, हो सचियां पाक मुहम्मद दियां यारियां ने, मुहम्मद बूटिया ए जग
हक दा प्यार झूठा सचियां पाक मुहम्मदियां यारियां ने क्योंकि ओ न मुखड़ा न मुखड़े ता दिल वेखदा एक कमली वाला जे वेखे ता दिल वेखदा बोलो सुभान अल्लाह। मैंने एक गल याद आई हजरत सानी सरकार गुजरे ना ख्वाजा अहमद मेरवी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप के खलीफा आजम और आप के बाद मसनद रशीन होए ने आप को एक बंदा हाजिर होया किबला घर दे अंदर कोई मुसीबत आ गई है बड़ी तकलीफ है चा ते पैसे भी वाह वाह ने ते टूणा भी कोनी सुझदा पया ते आप को मशवरा लेने वास्ते आया तुसी की फरमांदे हो मैनू को वजीफा अनायत फरमाओ। आपने फरमाया अपने घर नु हर वेले दुरूद पाक नाल ते यार दे जिक्र नाल मुअत्तर रख। दस दिन बाद मेरे को उन्हें सोचा बाबे और यही आखना सी बदरूद पढ़ते यार जिक्र कर सौखी जी गल है बस कर दे जाएगी ठीक। उन्हें आखिया चलो हजरत ने फरमाया जे है ते कर ही लेने तख्त लेने वो करने च की हरकत। कहना मैं घर आया ते हर वेले ना अपने बीवी नू बच्चियां नू खुद भी जेड़े वेले वक्त लगे ते बस बह जाइए ते सोने दे नां ते दरूद पढ़ी। दो दिन इन गुजरे मैं सोचा बैठा बहन की कड़ी लोड़ है जिस वेले जिथे जेड़े काम हुई है बस दरूद पाक दा विरद नाल नाल जारी रहे। पर मैं सरकारे दो आलम सलातो सलाम ते दरूद भी पढ़िए ते जिथे बैठिए ते 10-15-20 मिनट सरकारे दो आलम सलातो सलाम दे जिक्र वास्ते आप दी आलो साहब दे जिक्र वास्ते वक्त कर ले। पर मैं 10 दिन बाद मैं खुशी खुशी ना उस वक्त की जो राज मिठाई सी वो लेके हजरत की खिदमत के अंदर हाजिर आया ते अर्ज की हजूर मसले ते सारे हल हो गए बस पता ही नहीं लगा कोई लटूना करना ही नहीं पाया ते आपो ही सीधा होंदिया गईयां ने आपो ही मसले। आपने फरमाया मेरे सिर ते हाथ रख के मैनू फरमाया ओ अल्लाह दे प्यारे बंदिया तेरे घर मुसीबत आई तू 10 दिन सोने नबी नु याद कीता उन्हें दरूद पढ़िया ते मुसीबत टल गई ते जो पक्का ही घर नु सोने दे दरूद नाल मुअत्तर ते मनवर कर ले यार दे जिक्र नाल मुअत्तर कीती रख तेरे घर मुसीबत आवी क्यों वाकई टल ही जांदियां ने तो फिर इतनी गल ते गौर करो पहले ही क्यों ना लेके रखी पहले ही मुअत्तर क्यों ना कीती रखी है मुसीबत का इंतजार जरूर करना है। तो इस वास्ते निस्बत अल्लाह ने इतनी बड़ी अता फरमा छोड़ी है कि हुण कोई तकीका फरोग गुज़ाश्त नहीं रहा कोई कमी रह को नहीं गई बस इतना है कि अपने घरां दे अंदर अपने बयूत दे अंदर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे जिक्र दी महफिल हर दम सजाई जाए। उलमाए किराम जलवागर ने दीगर उशाकाने मुस्तफा जलवागर ने अल्लाह तबारक व तआला बरकत वसअत अता फरमाए। आखिर ते अबुल असर मोहम्मद हफीज जालंधरी रहमतुल्लाह तआला अलैह आप दा एक शेर अर्ज करके मैं फौरी इजाजत चाहना जरा बादों को कि सुभान अल्लाह बोल दो माशाल्लाह बड़े यकीन करो आज थोड़ा जोक पे कि ना जोक इन्हों नहीं कहते कि बात चुकी उच्ची उच्ची जुबान ला के जोक इन्हों कहते ने कि गुफ्तगू च महब हो जाए सुने दिल ना ऐ जोक होंगे ऐ जोक नहीं होंगे बात जनाब खले होंगे जोक ना सुने जाए तो बड़े जोक ना मुहब्बत ना सुने अल्लाह ताला इस महफिल का सदका इस घर के अंदर अपनी बरकत अंदर नजूल फरमाए बरकत नाल माला माल फरमाए। बोला सर मोहम्मद हफीज जलंधरी रहमतुल्लाह ताला ने बड़ी एक खूबसूरत शेर है उम्मीद दिल के अंदर जगह दे खुलासा कलाम समझ लो। आप फरमांदे ने आफताबे नबूवत की बातें करो जुल्मतों का जनाजा निकल जाएगा आफताबे रिसालत की बातें करो जुल्मतों का जनाजा निकल जाएगा उनको चेहरे से जुल्फे हटाने तो दो ये समा रोशनी में बदल जाएगा उनको चेहरे से जुल्फे हटाने तो दो ये समा रोशनी में बदल जा